फिर भी इस संदर्भ में मैं कुछ बातें संक्षेप में आलमबाग चौराहा की ओर मोड़ दिया जाएगा। वहां से जिन वाहनों को पटना जक्कनपुर पुरानी बाईपास मीठापुर बस स्टैंड की तरफ जाना होगा वे आलमबाग चौराहा से बाएं आपातकालीन वाहन 100 वाहन पास धारक वाहन छोड़कर यातायात व्यवस्था के संदर्भ में मैं संक्षिप्त रूप से बताना चाहूँगा। बड़ी एवं मझोली व्यावसायिक यात्रा वाहनों का परिचालन दिनांक 16/10/18 से 19/10 गांधी मैदान में एक ब्रीफिंग कार्यक्रम रखा था और अपने ट्रैफिक के सभी पदाधिकारियों को हम लोगों ने इस बात से अवगत करा दिया है कि उन्हें कहां और कब ड्यूटी पे किसी भी प्रकार के वाहन का प्रवेश नहीं होगा। पटना जंक्शन से डाकबंगला चौराहा की तरफ कोई भी वाहन नहीं चलेंगे। स्वामीनंदन तिराहा से डाक मोबाइल पोस्ट हवाई अड्डा से दाहिने मुड़कर बीआईटी होते हुए फुलवारी शरीफ और जगदेव पथ की तरफ मोड़ दी जाएगा। बेली रोड ओवर